मॉर्निंग स्टूडेंट्स। लास्ट वीडियो में अपन ने साउंड ऑफ ओ लर्न किया था। आज अपन साउंड ऑफ यू क्या करेंगे आज? साउंड ऑफ यू। तो यू के साउंड है सबसे पहले यूपी अप। यू को क्या बोलते हैं? अ, और पी को प। यूपी अप। सी यूपी कप। पी यूपी पप। टी यूपी टप और यूपी अप। ऐसे यू एन अन। एफ यू एन फन। जी यू एन गन। आर यू एन रन। एस यू एन सन। फन गन रन सन। ऐसे ही आपको एक साथ पूरे राइम्स जैसे पोएम पढ़ते हैं ना एक साथ, ऐसे ही इनकी रीडिंग आनी चाहिए। फिर आता है यूबी। टी यू बी टब। आर यू बी रब। एच यू बी हब। सी यू बी कब। यू जी जे यू जी जग।